इमेजिन करो तुम एक प्लेन में ट्रेवल कर रहे हो और तुम्हें अचानक पता चले कि इस प्लेन में तो पायलट ही नहीं है। भाई साहब तुम्हारे पैरों तले जमीन खिसक जाएगी और तुमको सारे भगवान याद आ जाएंगे। और ऐसा सच में हुआ था। क्या बात कर रहे हैं? जब 2005 में हीलियोस एयरवेज फ्लाइट नंबर 522 ने पराग जाने के लिए टेक ऑफ किया तो कैबिन प्रेशराइजेशन सिस्टम ने काम ही नहीं किया। देखो होता क्या है कि प्लेन के अंदर ये सिस्टम हवा का प्रेशर और ऑक्सीजन को सेम लेवल पर रखता है ताकि 35,000 फीट की ऊंचाई पर भी पायलट और पैसेंजर आराम से सांस ले सके। लेकिन इस फ्लाइट में मेंटेनेंस के टाइम पर यह सिस्टम मैनुअल मोड में ही रह गया था। जैसे ही प्लेन ऊपर चढ़ा कैबिन के अंदर ऑक्सीजन धीरे धीरे कम होने लगा। पहले पायलट को सर दर्द हुआ, फिर चक्कर आए और फिर पायलट ही निकल लिए और प्लेन ग्रीस के पहाड़ों में। अगर तुम उस प्लेन में होते तो अपनी जान कैसे बचाते।